अक्सर हम सोचते हैं कि कुछ लोग स्नोरिंग क्यों करते हैं। दरअसल स्नोरिंग के पीछे कारण है रेस्पिरेटरी पाथवे का ऑब्स्ट्रक्शन। तो जिन लोगों में टंग का साइज थोड़ा एक्सेसिवली बड़ा होता है या जिनमें इनलार्ज टॉन्सिल्स होते हैं या जो ओवल्स होते हैं, उनमें अक्सर रेस्पिरेटरी पाथवे जो है पार्शियली ऑब्स्ट्रक्टेड हो जाता है सोते समय। और वैसी कंडीशन में जब एयर को लंग्स में इंटर करना होता है तो रेस्पिरेटरी पाथवे चूंकि नैरो हो चुका होता है, तो वैसी कंडीशन में एयर की एंट्री के दौरान वहां पर कंपन होता है और वही कंपन हमको स्नोरिंग के रूप में सुनाई देता है। और जितना अधिक एयर पाथवे का नैरोइंग होगा उतना तेज कंपन होगा। तो जो लोग जोर का खर्राटा लेते हैं, इसका मतलब ये है कि उनका एयर पैसेज जो है वो पार्शियली ब्लॉक है या थोड़ा अधिक ब्लॉक है। कई बार ये कंडीशन इतनी डेंजरस हो जाती है कि वैसी कंडीशन में एक बीमारी होती है, इसको हम कहते हैं स्लीप एपनिया। स्लीप एपनिया में कुछ सेकंड के स्पेल्स के दौरान ऑक्सीजन अंदर की ओर नहीं पहुंच पाती है क्योंकि रेस्पिरेटरी पाथवे में ऑब्स्ट्रक्शन हो चुका होता है। वैसे में व्यक्ति हड़बड़ाकर नींद से जग जाता है और उसके बाद दोबारा सोने की कोशिश करता है। स्लीप एपनिया का संबंध हाइपरटेंशन से है, टाइप 2 डायबिटीज से है और हायर स्ट्रेस लेवल से है। तो यदि रेगुलर खर्राटे आते हो, जोर के खर्राटे आते हो और खर्राटों के चलते आपकी खुद की नींद खुल जाती हो, तो वैसी कंडीशन में आपको मेडिकल एडवाइस की आवश्यकता होती है। बाकी एक बात और है कि तकरीबन 40% एडल्ट ऐसे होते हैं जिन्हें बगैर किसी कारण के गहरी नींद में जाने पर खर्राटे आते हैं। तो वो एक सामान्य चीज है। तो सामान्य खर्राटे का आना चिंताजनक नहीं है, लेकिन यदि स्नोरिंग लगातार पूरी रात होती है और स्नोरिंग के चलते आप खुद नहीं सो पाते हैं तो ये चिंता का विषय है।